हेलो मिस्टर उपेंद्र जी, आपका कॉल आ रहा है। उपेंद्र प्लीज अपना फोन उठा लीजिए ना। उपेंद्र जी, उपेंद्र जी कोई आपसे बात करना चाहते हैं उपेंद्र, इसीलिए आपका मोबाइल की घंटी बज रहा है। उपेंद्र जी, आपसे तहे दिल से रिक्वेस्ट है कि अपना कीमती टाइम निकाल कर फोन उठा लीजिए ना। उपेंद्र जी प्लीज फोन उठा लीजिए। उपेंद्र जी प्लीज फोन उठा लीजिए ना।